अध्यक्ष मुंबई परिवहन विभाग ओमप्रकाश गुप्ता हे वर्सोवा विधानसभेत गेल्या अनेक वर्षापासून काँग्रेससाठी कार्य करत आहेत आगामी विधानसभा निवडणुकीसाठी काँग्रेस पक्षाने आगामी विधानसभेसाठी इच्छुक उमेदवारी अर्ज करण्यास सांगितले होते त्यानुसार युथ काँग्रेस तालुकाध्यक्ष ओमप्रकाश गुप्ता यांनी वर्सोवा विधानसभेतून इच्छुक उमेदवारी अर्ज भरला याप्रसंगी त्यांनी जागृतशी बोलताना सांगितले की काँग्रेस पक्ष हा निष्ठावंत कार्यकर्त्यांना नेहमी न्याय देतो त्यांच्या पाठीशी खंबीरपणे उभे राहतो असेच यावेळी पक्ष मला संधी देईल संधी मिळाल्यानंतर वर्सोवा येथील सतत कार्य करत राहणार असे सांगितले या प्रसंगी ब्लॉक अध्यक्ष काँग्रेस पद अधिकारी मोठ्या संख्येने उपस्थित होते जागृत महाराष्ट्र न्यूज वर्सोवा मुंबई यहां पे आज कांग्रेस की आप एक चुनाव के लिए यहां पे आज आपने दिखाया कांग्रेस पार्टी को कि हम यहां पे रेडी हो काफी सालों से कांग्रेस के लिए आप काम करते हैं अगर आपको कांग्रेस पार्टी यहाँ पे अगर टिकट दी जाती है आपको अगर दिया जाता है तो आपका अहम मुद्दा जो है वर्षा विधानसभा में कौन सा है उसके ऊपर तो आप कैसे काम करेंगे और आपको जो अनुभव है काफ़ी सालों का वो कैसे है क्या रहेंगे सबसे पहले तो मैं राहुल जी का धन्यवाद कर देता हूँ राहुल जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने हम सब कार्यकर्ताओं के अंदर इतनी हिम्मत भरी इतनी ताकत भरी कि हम लोग जो है टिकट मांग सकते हैं हमको ऐसा लगता है कि आज एक आम कार्यकर्ताओं की जो सुनी जाएगी ना तो पहले जो है ऐसा कभी नहीं हुआ भविष्य में आज हमें एकदम फुल हम हमें कॉन्फिडेंस है कि हमारी बातें अब सुनी जाएगी करके हमें बत्तीस साल हो गए पार्टी में बत्तीस साल से सा हम पार्टी की सेवा करते आ रहे हैं और आने वाले समय में चाहे टिकट मिले या ना मिले हमने अपनी इच्छा जो है जाहिर की है हमने नॉमिनेशन किया है वन सिक्सटी फोर विधानसभा से और मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ मैं काफी सीनियर हूं अगर पार्टी और किसी को अगर देना चाहेगी तो मुझसे जो भी सीनियर होगा अगर पार्टी उसे टिकट देती है तो मैं खुशी खुशी उसका काम करूंगा और उसके लिए दिन रात एक करूंगा और जिताने का काम करूंगा और रह गई वहां मुद्दे के उसके काम की बात पिछले दस साल से वहां हमारी सरकार ने हमारा आमदार नहीं है हमारी सरकार भी नहीं है हमारा आमदार भी नहीं है तो हमारे आमदार न होने के नाते वहाँ पे बीजेपी का आमदार है वो अपने मर्जी से कुछ भी करते हैं कोई भी विकास का काम नहीं हर जगह रास्ते खुदे हुए हैं हर जगह जबकि हम लोग ने भी ये मुहिम भी हमारे यूथ कांग्रेस ने ही मुहिम चलाया है इसका हम भी सब इस पर शामिल हैं हम भी कर रहे हैं कुछ और मेडिकल <coughs> के नाम पे एकदम जीरो है ना कोई हॉस्पिटल बनाया ना कोई गार्डन बनाया सिर्फ और सिर्फ बीजेपी ने जमीन कब्जा करने का काम किया है जितनी भी प्राइवेट सोसाइटी हो चाहे सरकारी जमीनें हो उस जमीन को कब्जा करने का काम बीजेपी वाले कर रहे हैं बीजेपी का आमदार कर रहा है और रह गई बाकी पार्टी की बात पार्टी जिसको भी टिकट देगी हम सब मिलकर काम करेंगे लेकिन मैं ये चाहता हूं कि जो भी पुराना है मुझसे जो भी पुराना होगा मुझे बत्तीस साल होगा मुझसे जो भी पुराना होगा पार्टी अगर उसको उसे टिकट देना चाहती है तो हम लोग खुशी खुशी उसका काम करेंगे ना कि किसी बिल्डर और ना कोई पैसे वाला क्योंकि जमीन से जुड़ा हुआ इंसान जो है वही पार्टी को जिता सकता है और जमीन से जुड़ा हुआ कार्यकर्ता वही पार्टी को मजबूत कर सकता है अपने काफी समस्या जो है आंखों के आंखों से देखी है वहां पे अहम जो ऐसे मुद्दे कौन से हैं आपको लगता है अगर आप पार्टी अगर आपको साथ देती है आपको टिकट देती है तो उस मुद्दे पर आप काम करेंगे सबसे अहम मुद्दा तो है मेडिकल का हमारे यहाँ कोई बड़ी हॉस्पिटल नहीं है हमारे विधानसभा में सबसे अहम मुद्दा वो है और नाली गटर सीवरेज का लाइन देख रहे हैं आप जगह जगह मेट्रो का, का काम देख रहे हैं मेट्रो का, का काम हो रहा है जगह जगह खुदा पड़ा हुआ है कोई उसका उसकी वो करने वाला कोई ध्यान रखने वाला कोई है नहीं और दूसरी बात ये है सलम जो एरिया है सलम में जो है बिल्डर बिल्डर नहीं माफिया माफिया घुस गए हैं वो एमएलए से साठ गाढ़ करके जो है उन गरीब झुग्गी वालों को जो है वो घर से बेघर कर रहे हैं तो हमारी प्राथमिकता प्राथ, प्राथ होगी कि जनता से जुड़े हुए जितने भी मुद्दे हैं उन मुद्दे पे हम हर स्तर पे हम लड़ेंगे और जनता को न्याय दिलाएंगे जितने भी वर्षा विधानसभा में सर्वे आ रहे हैं उसमें कहा जा रहा है कि ये जी इसका जो सीट है किसी को भी अगर कांग्रेस वाले को या महाविकास आघाड़ी में किसी को भी मिलती है तो यहाँ पे महाविकास आघाड़ी की जीत पक्की है उसको आप कैसे देखते हैं और क्या करना हमारे महा अभी अभी जो चुनाव हुए हमारे एम पी का चुनाव जो हुआ उसके अंदर महाविकास आघाड़ी के जो हमारे अमूल कीर्तिकगर थे उन्हें इक्कीस मतों से जो है वर्षा विधानसभा में लीड मिली है और वर्सवा विधानसभा पूरे जिले में एक ऐसा विधानसभा है अगर कांग्रेस अगर अच्छा प्रत्याशी उतारती है अच्छा कैंडिडेट उतारती है तो 100 परसेंट वहाँ जीत पक्की है और वहाँ के जो लोग हैं जो हमारे कार्यकर्ता हैं वो दिल से काम करेंगे दिन रात एक करके काम करेंगे उसे जिताने का काम करेंगे फिलहाल प्रत्याशी अच्छा होना चाहिए जनता के बीच का होना चाहिए ना कि कोई हेलीकॉप्टर से आए ना कोई ऊपर से आए ना कोई दूसरे विधानसभा से आए क्योंकि वर्सवा विधानसभा एक ऐसा है जो इक्कीस हजार की लीड मिली है तो इस नाते पूरे जिंदगी के लीडर जो है जो भी नेता है जो भी थोड़ा एक्टिव है पार्टी में वो चाहते हैं कि हम वर्सवा से लड़ लें तो इसलिए ऐसा नहीं होगा वर्सवा जो है जो लोकल अगर वहां को कार्यकर्ता को टिकट मिलता है तो वहां के कार्यकर्ता वहां के जमीन स्तर के जो लोग हैं जो सब मिल के उसे जिताएंगे और उसे विजयी बनाएंगे कांग्रेस का परचम वहां लहराएंगे नक्कीच वर्षा विधानसभेमध्ये पाहायला गेलं तर महाविकास आघाडीचा सा विजय हा निश्चित होणार आहे असे अनेक संकेत मिळालेले आहेत त्यामध्ये जे काही या ठिकाणी काँग्रेसच्या माध्यमातून उमेदवार आहेत त्यांचं एकच मत आहे की तिथे जे स्थानिक उमेदवार आहेत काँग्रेसचे कार्यकर्ते आहेत जुने कार्यकर्ते आहेत यांना तिकीट दिलं पाहिजे तरच त्या विभागामध्ये काँग्रेसचा झेंडा फडकेल आणि सामान्य नागरिकांच्या जे काही प्रॉब्लेम प्रलंबित आहे ते नक्कीच काँग्रेसच्या माध्यमातलं त्या ठिकाणी पूर्ण होती अशा आश्वासन देण्यात येत आहे तर पाहुया येणाऱ्या काळामध्ये कशा पद्धतीचे परिस्थिती वर्षा विधानसभेमध्ये फॉलो करू शकता जागृत महाराष्ट्रला भेट देण्यासाठी गुगल वर टाईप करा डब्ल्यू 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 डॉट जागृत महाराष्ट्र न्यूज डॉट कॉम तसेच जागृत महाराष्ट्र इंस्टाग्राम फेसबुक आणि युट्यूब ला फॉलो करा तसेच बातम्यांना लाईक आणि शेअर करायला विसरू नका